हाय हेलो दोस्तों, देखिए आज क्या है। ओ बहुत सारे बर्ड बम्स हैं दोस्तों। ये दिखने में बहुत छोटा लगता है लेकिन बहुत ही खतरनाक बॉम्ब है। तो दोस्तों इसको ये होल में डाल के फोड़ेंगे और देखेंगे मज़ा। ये सारे के सारे पूरा डाल देंगे इसमें। बहुत ही जोरदार धमाका हुआ है। वाह, अभी भी आग है अंदर। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं और एक वीडियो से। बाय।